क्या था ना, मेरे घर के पीछे एक पतली गली थी, वहां पे ना रोज रात को 2-2:30 बजे रोने की आवाजें आती थी किसी औरत की। और मैं अपनी मम्मी से पूछता था, मम्मी क्या है ये, क्या आवाज आ रही है पीछे से, किसी की रोने की आवाज आ रही है। तो मेरी मम्मी कहती थी एक मुरली था पीछे, एक बंदा, कहती थी उसकी वाइफ मरी थी ना, वही है। और मैं उस टाइम बच्चा था, इतना समझा नहीं इन चीज़ों को, लेकिन आज बैठे हैं तो ऐसी वो चीज़ याद आ गई अभी। तो मैंने कहा ऐसी चीज़ें होती है भाई। कैसे डेथ हुई थी उनकी? फांसी लगा ली थी ओए। घर कलेश में। और ऐसी एंटिटीज का तो कहीं ना कहीं छुटकारा ही नहीं हो पाता किसी भी तरीके से। भाई पता है क्या, अभी जैसे मैं पॉडकास्ट ले रहा हूँ, अभी तूने बताया तांत्रिकों के बड़े बड़े, इनसे बात होती है ना, तब समझ में आता है कि जो पावरफुल चीज़ें है ना, हम तो भूत प्रेत को बहुत बड़ी चीज़ें मानते हैं, ये तो कुछ, वो तो कुछ है ही नहीं उनके लिए।